तो ये रही अपनी भैया की CBR 250R जो फाइनली अब रेडी हो चुकी है। निकल गए, आ रहे हैं, निकल गए। अभी मैं इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुना दूंगा। और ये रहा इसका हाँ कचहरी बैठ। कंसोल। अरे आप लेके आइए, हम इधर से आ रहे हैं ना। स्टार्ट करते हैं इसको। स्कूटी छोड़। अभी निकलवा दे रहे हैं, कल पे हम निकल जाएंगे। 6000 RPM के बाद इसका आवाज़ थोड़ा सा चेंज हो जाता है।